हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आई होप सारे बढ़िया होंगे, बिंदास होंगे एंड झकास होंगे। तो भाई आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं ऑफ रोडिंग से। आज हम गए थे भाई बहुत ही खतरनाक जगह। और जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, जंगल ही जंगल था, हाथी का डर अलग था भाई। रोड अलग खराब थी और ये करंट अलग लगा रखा था इन्होंने साइड पे भयंकर। तो आज जो है बहुत खतरनाक जगह से ब्लॉगिंग हमने शुरू करी है। तो गाइस एक्चुअली हम गए थे बुआरों की टिकट बुक करने के लिए। ये रायपुर भट्टा चौक जो भी है ना, वहाँ पे विश्वनाथ वाली जो बस है उसकी टिकट बुक करने के लिए, क्योंकि बुआ लोग जा रहे हैं रुद्रप्रयाग। वहाँ पे कुछ पूजा है मंदिर में ऊपर, है ना। और किसी कारणवश मैं नहीं जा पा रहा हूँ। और मैं तो बहुत ज़्यादा मिस कर रहा हूँ यार रुद्रप्रयाग को, रियली बता रहा। काफ़ी टाइम से मैं गया भी नहीं गाँव में। बट तो इसीलिए मैं इनका टिकट बुक करने गया, तो तब तक लोंडो ने सडन प्लान बना दिया, भैया चलो चलो ऑफ रोडिंग करते हैं। और भाई ये थानों से अंदर को पता नहीं कहाँ को काटता है ये। नाम भी अजीब था, यहाँ पर बहुत खतरनाक जगह है भाई। फर्स्ट टाइम आया, मज़ा भी आया, डर भी लग रहा था और मज़ा भी आ रहा था भाई। हाथी का डर अलग, बहन जो रोड खराब अलग, और मज़ा भी आ रहा था। व्यू ऐसा दिख रहा था एक नंबर। आज देख सकते हैं आप, हम क्या एडवेंचर वाले रास्ते पे आ रखे हैं। हमारे साथ राहुल भाई है, बहुत दिन बाद। राहुल भाई कैसा लगा आपको इधर? लग रहा भैया, बहुत बढ़िया। व्यू देख सकते हैं आप गाइस, व्यू दिखाना राहुल। ये देखो बहुत बढ़िया भाई, एक बारी के लिए तो फट भी रही थी यहाँ। राहुल आपने उस समय देखा जब गाड़ी हमारी फंस गई थी बीच में? रास्ता क्या खतरनाक है यार भाई, फट के चार हो गई थी। तो गाइस आज हम फॉरेस्ट गार्ड वालों की ड्यूटी करने आ रखे इधर। उस भाई ने पहले ही मना कर लिया था कि अंदर मत जाओ, हम फिर भी अंदर आए। फिर भी मैंने कहा यार चलो एक ट्राई तो बनता है। बता रहा है तो कितना बता रहा? 950 मीटर बोल रहा अभी भी। चल सही है ये, पूरा 950 मीटर और 900 मीटर। उसने सही बोला कि गाड़ी के छाप तो पड़े रखे आते तो ये लोग। अरे वो आते ना यहाँ फॉरेस्ट वाले, उन पे तो वैसी गाड़ी रहती है ना। ये काम करो, मोड़ दे क्या। कितना दिखा रहा? 800 मीटर। ऑफ रोडिंग होगी गाइस गाड़ी की मेरी। नेक्सॉन की ऑफ रोडिंग देख सकते हैं। वैसे तो इसे ऑफ रोडिंग में भी चला सकते हैं, अरे ये तो मेरी SUV है वो। है ना, चला सकते हैं ना। हाँ वो तो चला सकते हैं ना, बट हाथी होती है यार भाई, तुम समझ नहीं। ऑफ रोडिंग स्पोर्ट्स में दबाऊंगा अभी तो ऐसा भाग जाएगा। Sport drive mode activated. वाला की जान है गाड़ी में। ये राहुल घुमाने को भी नहीं है मैं जा रहा है तो वापस कर भाई। 500 मेरे हिसाब से तो वापस चलना चाहिए। 280 मीटर। क्या बोलता है? पर घर तो है यारो, हैं? घर तो बना रखी हूँ। गाड़ी देखने क्या फेल रही बहन पहले में ही। वाओ गाइस, ये है मेरे स्पोर्ट्स मोड की ताकत, इसीलिए तो मैंने नेक्सॉन ली थी। 150 मीटर बता रही है गाइस इस रास्ते में मिला हमें प्यारा सा मोड़, मोड़ नहीं मोड़। 80 मीटर। वापस चल रहे भाई। की छूट गई। 50 मीटर बता रहे हैं। यहाँ रोड भी नहीं है भैंस का लोड़ा, ये क्या प्यार से चलना बड़े। ऐसे चल रहा है पर देखना देखना बड़ी मोस्ट डेंजरस रोड है। निकालनी पड़ती है भाई ऐसे। द्वारा ये तो यही बता रहा द्वारा। यही है द्वारा। हाँ नहीं देखो गाड़ी तो है दमदार। हाँ यार ये बात तो सही है। अच्छा रोड टेस्ट देखना तुम। भाई यही से बैक कर लो। मैं तो यहाँ आगे से करूँगा। गाइस अभी हमारे दिल की धड़कन बढ़ चुकी है। आप रास्ता चेक करिए, ये देखिए देख रहे हो तुम, रास्ता पे है द्वारा की जगह गधेरे में लिया है। पहली बार जिंदगी में किया यार। आगे देखो ना, आप रास्ता देख लिया होगा आपने, देखो कैसा बारीक रास्ता है। ये तो ठीक है, फिर भी जो पीछे का व्यू था उस्ताद, मेरी तो फटी पड़ी है। मुंह देख रहे कितना लाल हो गया, क्योंकि भाई गाड़ी भी अपनी है, बंदे भी अपने हैं। अरे यार
और मजा आ गया यहाँ आके, मजा तो नो डाउट आ गया। देखो क्या मस्त लग रहा। ये हाथियों के लिए गाइस वो लगा रखा है करंट, ताकि सजवाने पार्टी को ये कुछ ना करे। आगे से शायद ही मैं आऊंगा इस समय पे भयंकर। हाँ भाई बाबे बता कुछ बोलू। वैसे तो बहुत बोलता है कि जो रोड है कि गधेरा है क्या है तुम्हारा मालदीव तो सही है, यहाँ से नहीं है। मुहारा नहीं है, मुहारा है बहन जो। ये बात तो सही है, मुहारा ही चाहिए। तो गाइस जैसे हमने पहले एंट्री ली थी इधर, तो डर भी लग रहा था क्योंकि अननोन था ना, हम जानते नहीं थे इस जगह को। पर जब वापस आते समय भाई काफ़ी मतलब डर हट गया था। खुला गाड़ी चला रहे थे। इनफैक्ट पीछे का व्यू दिखाना भूल गया आपको, इतना धुआं छोड़ रहा था ना भाई, मज़ा आ जाता है यार। एक क्लिप उसकी होती ना, मतलब फिर मज़ा आ रहा था हमें। फिर डर हट गया था क्योंकि था नहीं वैसे लोग आ भी रहे, लोग मतलब लोग आ नहीं रहे थे भाई। एक ही बंदा दिखा मुझे उस समय से यहाँ आते हुए, और एक ही घर है क्या इधर भयंकर। गाइस काफ़ी आगे आने के बाद हमने थोड़ा यहाँ पे शूट किया, वीडियो वीडियो बनाई, थोड़ा अपनी मज़े ले रहे थे बस। लिए आ रखे ये फॉरेस्ट गार्ड वाली रोड पे पूरा जंगल है भाई। और ये आज कैमरामैन का जो रोल प्ले कर रहा हमारा राहुल भाई है, और साथ में हमारे गोलू उस्ताद निखिल, जिसको तुम इंस्टाग्राम पे किस नाम से जानते हैं? निक्कू के नाम से। इसकी पोस्ट देखिए आपने, क्या धांसू रहती है। ठीक है तो गाइस व्यू तो देख ही रहे आप, और माहौल देखो। ये गोलू भाई हमारे। गोलू कितना मजा आ रहा है इधर? ज्यादा ही मजा आ रहा है, जितना सोचा था उससे ज्यादा। हाउ अबाउट राहुल भाई, मजा ना? ऊपर से हमारी कार में जो गाने बज रहे इतने मस्त लग रहे थे ना गाइस। तो गाइस यहीं पे थोड़ा एक दो क्लिप ली थी हमने, अच्छा लग रहा था यहाँ पे टाइम स्पेंड करना, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा वॉक अराउंड किया इधर उधर, ऐसे ही फ़ोटो के लिए भी लिया। और वाकई में सही चीज़ है यार, पता है यूट्यूब पे वीडियो डालना या व्लॉगिंग करना जो भी है, मतलब और कुछ नहीं यार। हर चीज़ व्यूज़ के लिए नहीं होती है, पर यह है कि हाँ प्रोफेशनली करोगे तो एक प्लेटफॉर्म ज़रूर है, और अगर ऐसे भी करोगे तो भाई मेमोरी के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है ना। तुम्हें किसी को डिफाइन करना नहीं पड़ता है, तुम्हारी पर्सनैलिटी अगर आपने अपलोड कर दिया अबाउट योर सेल्फ या कुछ भी टॉपिक है मतलब, तो मुझे बढ़िया लगा यार ये यूट्यूब का जो प्लेटफॉर्म है। तो गाइस बहुत बढ़िया चीज़ है, ये करना चाहिए लाइफ में, हर एक मोमेंट को बढ़िया से जीना चाहिए, उसे मेमोरेबल बनाओ, है ना। तो ये बहुत बढ़िया लगा मुझे यूट्यूब का जो प्लेटफॉर्म है। तो धन्यवाद अदा करेंगे हम यूट्यूब को कि ऐसा प्लेटफॉर्म देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके बाद मैंने इनके साथ थोड़ा बहुत मस्ती करी भाई, उसके बाद हम घर को आ गए थे भाई। तो गाइस अगर फंस गया तो फिर खुद में कागज में दिखाएगा। ऑडिशन वाला वो मैं सोच रहा कि वो पता क्यों नहीं बना था, लोकल में चलता हूँ। तो गाइस इसी के साथ मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय। नए कंटेंट और नए टॉपिक के साथ आएंगे हमेशा की तरह, जो आपने सोचा भी नहीं होगा। ऐसे आपको हंसाते रहेंगे भाई, कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस तो देते ही रहेंगे। तो गाइस बाय बाय, सी यू देन।